عذاب الدارين يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر غم مغرق فجدي ساحلنا أشقالنا لي خمسة عطف بها هر الوباء لحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة يا حسين ابن علي سرور مردا مدد قرة العين نبي شاه شهيدا مدد خاک پائے تمرا داروئی امراض بسم دوائی صحت کل مریضا مددی غوث اعظم امنی بے سرو ساما مددی قبلائی دی مددی قابائی ایما مددی معین الدین حسن عالم پناہ بسوئے ما غریبہ یک نگاہ مرشدی ازگر کے صدقے میں الہی فضل کر مغفرت کر حضرتی سنیامیہ کے واسطے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا حبيبنا شفيعنا طبيبنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الحمد لله خلق الكونين والصلاة والسلام على سيدنا وسندنا مولانا ملجانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطما في تطهيراتي عليا في درجاتي حسنا في صفاتي شهيدا في تجلياتي وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين سبحان الله صدق الله العلي العظيم قابل مبارکباد ہے اس بزم محبت کو سجانے والے اور قابل مبارکباد ہے اس بزم محبت میں تشریف لانے والے رونق بزم علماء کرام امام و خطیب جناب عزیز القدر مولانا فیروز البری صاحب نقیب اجلاس مولانا شوکت صاحب مولانا طفیل مولانا فاروق مولانا ضیاء الرحمان صاحب اور ہمارے سوسائٹی کے مولانا صاحب یہ تمام حضرات نے شرکت فرمائی اللہ تبارک و تعالیٰ اس اجلاس کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و مقبول فرمائے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ صبح غوث کے نام کا کھایا ہے تو اب غوث کے نام کا گائیں گے اور اس شعر پر ہم ہی عمل کرتے ہیں کہ کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے در کا پانی ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا یہ اہل بیت اطہار کا مقدس و مبارک گھرانہ ہے چاہے بغداد میں آرام فرما رہے غوث جلی ہو چاہے نجف میں آرام فرما رہے مولا علی ہو یا ہند میں آرام فرما رہے ہندن ولی ہو یہ جتنی بھی کرنیں ہیں یہ جتنی بھی روشنی ہے آتی ہے مدینے والے کی بارگاہ سے اور یہ ساری بہارے میرے آقا انعامدار احمد مشتبہ کے نام کی برکتوں سے اور شاعر تو خود کہتا ہے نا عقیدے کا شعر شاعر نے اسی لیے تو کہا ہے ہم جیسوں کے لیے کہ شکر ہے رب قدیر کا میں قادری ہوں یعنی شاعر کہتا میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا سبحان اللہ کیا سمجھ میں آیا کہ قادری ہونا یہ شکر کی بات ہے میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا ہاتھوں میں میرے ہاتھ ہیں پیرانے پیر کا سبحان اللہ سبحان اللہ لوگ اگر چار دن کسی بڑی آفس میں جائے نا تو انہیں گھمنڈ ہو جاتا ہے کہ میرا تعلق فلاں نیتا سے ہے اور اگر چھوٹا موٹا کوئی عہدہ مل گیا تو اور کھل جاتے ہیں ایم پی سے اگر ہو منسٹر سے ہو ایم ایل اے سے ہو تو کہتے ہیں کہ ہم بہت بڑے ہیں
ऐ सुनियो तुम्हारी किस्मत पर कुर्बान जाओ, तुम्हारे पास फकत दुनिया के ताजदारों का दामन नहीं, तुम्हारे पास आखिरत के ताजदारों का दामन है। हमारे पास उन ताजदारों का दामन है जिनके सदके में अल्लाह 70,000 उम्मतियों को जन्नत में दाखिल फरमाए। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मेरी उम्मत में कुछ ऐसे औलिया होंगे, कुछ ऐसे अल्लाह के महबूब होंगे जिनके सदके में अल्लाह 70,000 उम्मतियों की मगफिरत फरमाए। बोले ना भाई, तो हम तो इन्हीं के सदके में बख्शवाए जाए। वो कहता है ना शायद कि कुछ तो उनकी जुम्बिशे लब्जे यहां हो जाएंगे, मुस्तफा कह देंगे या अल्लाह, अल्लाह फरमाएगा जिब्रील इशारा महबूब का है, अमल तुझे करना है। कुछ तो उनकी जुम्बिशे लब्जे रिहा हो जाएंगे और कुछ गुनहगारों को कमरी में छुपाया जाएगा। और गुनहगार हम क्या सोचते हैं, हम गुनहगार हैं, बदकार हैं, गौसे आजम हमसे राजी होंगे। मैं एक बात कहता हूं, गुनाह करना ये अलग बात है, गुनहगार होना ये अलग बात है, औलिया का गद्दार होना ये अलग बात है। आप में से कोई दावा नहीं कर सकता कि मैं बहुत पारसा हूं, मैं खुद नहीं कहूंगा कि मैं बहुत नेकोकार हूं। यहां पर बैठे उलमाए किराम जो 5 वक्त नमाज पढ़ाते हैं, ये भी ये दावा नहीं करेंगे कि हम बहुत नेक हैं। गुनहगार सब हैं, मगर यहां बैठा हुआ हर एक ये दावा जरूर करेगा कि मैं गद्दार नहीं, अहले बैत का आशिक हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और पीराने पीर का तो एक वादा है, आपके एक चाहने वाले ने पूछा कि सरकार कोई शख्स आपसे मुरीद नहीं है, आपका मुरीद नहीं है और ना ही आपसे खिलाफत हासिल है, क्या ऐसा शख्स आपसे फायदा उठाएगा? तो मेरे पीर अब्दुल कादिर जिलानी ने जवाब दिया कि जिसके दिल में अब्दुल कादिर की मोहब्बत होगी, जो अब्दुल कादिर को अपना मान लेगा, फिर अब्दुल कादिर भी इस गुलाम को अपना मान लेगा। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या रसूल अल्लाह, जो अब्दुल कादिर को अपना मान लेगा, फिर अब्दुल कादिर भी उसे अपना मान लेगा। बेशक बेशक। सरकार क्या उसे कुछ फायदा हासिल होगा? तो मेरे मुर्शिद सरकार गौसे आजम फरमाते हैं, जब वो मेरा हो जाएगा ना, तवज्जो है आप लोगों की, तवज्जो है किन किन की तवज्जो है, जब वो मेरा हो जाएगा ना तो फिर मेरा रब उस पर मेहरबान हो जाएगा। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। और एक बात बताऊं, आज का दौर इतना नाजुक है कि कई पीरों को अपने मुरीदों का पता नहीं होता। अल्लाह माफ करे, अल्लाह हिदायत दे, मुरीद कहां बैठा है, पीर कहां बैठा है। और अगर पीर मुरीद पीर के पास जब जाए ना तो पीर पूछ लेता है किससे मुरीद, अरे हजरत हम तो आप ही से मुरीद। मगर आओ मेरे मुर्शी सरकार गौसे आजम की बार बार करो, आप फरमाते हैं मुझे फकत अपने मुरीद की नहीं, अपने मुरीद के मुरीद और उनकी 7 नस्लों में जो मुरीद होंगे उनका जिम्मेदार अब्दुल कादिर है, और कयामत के दिन जन्नत में ले जाने की जिम्मेदारी अब्दुल कादिर जिलानी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शाने गौसे आजम, शाने गौसे आजम, अस्मत गौसे आजम, नारे हैदरी, शमशीर। यहां तो एक पुश्त का पता नहीं, अल्लाह, यहां तो एक परिवार का पता नहीं, और मेरा मुर्शिद गौसे आजम अपने मरीद की 7 पुश्तों की जिम्मेदारी ले रहा है। सुभान अल्लाह, बेशक। और मेरे पीर गौसे आजम ने मुरीदों का इतना ख्याल रखा, फरमाते हैं कि मुझे एक कागज दिया गया, मैंने देखा बहुत बड़ा कागज है, बहुत बड़ा कागज, उस पर कुछ नाम लिखे। मैंने पूछा परवरदिगार ये किसके नाम? आवाज आई गायब से, निदा आई, अब्दुल कादिर, कयामत तक तेरे जितने मुरीद होंगे ना उन सब के नाम इस पर्चे पर लिख दिए गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा इससे होगा क्या? आवाज आई जितने नाम लिखे हैं सारों की मगफिरत अल्लाह फरमा देगा। सुभान अल्लाह,
अब आओ थोड़ी संजीदा बात। हम जब औलिया से वाबस्ता होते हैं तो हमारे दिल में कुछ सवाल पैदा होते हैं कि भी इनकी गुलामी हमें कुछ फायदा देगी, क्या हमें कुछ फायदा मिलेगा। तो मेरे रब ने अपने कुरान में, उस कुरान मजीद की बात कर रहा हूं, जो कुरान अगर पहाड़ों पर नाजिल हो तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, समंदर पे नाजिल हो तो समुंदर खुश्क हो जाए, उस कुरान को अल्लाह ने अपने महबूब के सीने में नाजिल फरमाया और अपने महबूब के सीने में नाजिल फरमा के बता दिया कि जो कुव्वत पहाड़ों में नहीं वो कुव्वत मुस्तफा के सीने में। अल्लाह सुभान नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते मुस्तफा, अज़मते कुरान, जिंदाबाद जिंदाबाद। माशा मजीद पहाड़ों पर नाजिल होता तो फट जाते पहाड़, जमीन पर नाजिल होता जमीन सीना चीर देती, समंदर में नाजिल होता तो दरिया की रवानी थम जाती, खुश्क हो जाती। मगर सीना मुस्तफा का वो जज्ब और वो कमाल कि पूरा 30 पारों का कुरान अल्लाह ने अपने सीने, अपने मुस्तफा के सीने में नाजिल किया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अलम नशरा लक सदरक वबतअना बाबा, ये शान है। जब सीने की बात आई तो अल्लाह फरमाते अलम नशरा लक सदरक। सुभान अल्लाह। गुस्ताखों का तर्जुमा और है आशिकों का तर्जुमा। क्या बात है बाबा। और मैंने कहा ना कि इनसे वाबस्ता होने का फायदा क्या, तो आओ सूरह कहफ उठाकर देखो। सूरह कहफ जुमा के दिन पढ़ते हैं, फजीलत भी है, पढ़ा करिए। हाँ, कुरान से वाबस्ता होना बहुत जरूरी है। मेरे पीरो मुर्शी सरकार गौसे आजम फरमाते हैं, दरस्तु इल्म हत्ता सुरत कुतुबन, कि मैं इल्म हासिल करते करते मकामे कुतुबियत पर फाइज हो गया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या बात है बाबा। हमारे मौलाना फिरोज पढ़ाते हैं, गौसिया मदरसे में पढ़ाते हैं, और भी उलमा अहले सुन्नत अलग अलग जगह पढ़ाते हैं, जहां पर भी नूरे इल्मे कुरान मिले वहां अपने बच्चों को भी। सुभान अल्लाह। कुरान को मुद्दा बनाकर लड़ना या तालीम कुरान को मुद्दा बनाकर लड़ना, ये मुसलमानों का शेवा है। फला पढ़ाता है, अरे तू क्या करता है, तेरा बच्चा क्या करता है। दूसरों की फिक्र मत कर, अपने ईमान की फिक्र कर। जो लोग टूटे हुए थे वो मुनज्जम होते जा रहे हैं, और जो मुनज्जम थे एक थे वो टूटते जा रहे हैं। हमें फर्क नहीं पड़ता, अल्हम्दुलिल्लाह। वतु इज्जु मन तशा वतु जिल्लु मन तशा, इज्जतों का मालिक दुनिया के हाथ चूमने वाले मुरीद नहीं, इज्जतों के मालिक पीछे नमाज पढ़ने वाले नहीं, इज्जतों का मालिक सिर्फ परवरदिगार है। हाय हाय हाय, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिसे चाहेगा इज्जत देगा, और वो जिसे चाहेगा जिल्लत देगा। थोड़ा पानी लीजिए। मैं बात कर रहा हूँ, तवज्जो रखिए तवज्जो रखिए, मैं बात कर रहा था सूरह कहफ। तवज्जो है, कितनों की तवज्जो नहीं है भाई, जरूरत से ज्यादा एक्टिंग है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये होना चाहिए। हाँ होना चाहिए, होना चाहिए। क्यों? जबान से बात निकले नहीं उससे पहले मुरीद समझ जाए कि मेरा पीर कहना क्या चाहता है। बाबा बाबा सुभान अल्लाह, यहाँ तो पीर कूद कूद कर थक जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। यहाँ तो हाल ये कि पीर बोल बोल कर थक जाए, समझने का नाम। अब आओ सूरह कहफ की तरफ, तवज्जो रखिएगा। तवज्जो है, बातें मैं कुरान की कर रहा हूं, मेरे घर की बात नहीं हो रही, ये मुस्तफा के दीन की बात हो रही है। आओ कुरान से सीखो, ये साथ रहना औलिया के क्या काम आएगा। सूरह कहफ के अंदर आपको मालूम है अस्हाबे कहफ का वाकया सुना है ना, 300 साल तक सोए रहे। मैं सुनाता हूँ, उससे पहले मैं आपको कुत्ते की सिफत बताता हूँ। अस्हाबे कहफ में कुत्ते का जिक्र है ना, कुत्ते का जिक्र है ना, कितमीर है ना, तवज्जो है। अब कुत्ता तीन सिफतों की वजह से नजीस है, तवज्जो रखिएगा। पहले कुत्ते के बारे में समझा दूं, फिर ये पूरी सूरह आपको समझाऊंगा। तवज्जो है, कुत्ता तीन फितरत से, तीन सिफातों से नजीस है, नापाक है और लानती है। पहली सिफत तवज्जो है,
कि जब अल्लाह के फरिश्ते रहमतों के आते हैं तो ये उल्टा मुंह करके सोया रहता है, ये पहली इस वजह से नजीस है। दूसरा कि ये अपने अपनी बिरादरी को देखकर भोगता है, दूसरी। और तीसरी ये जितना खाता है खा लेता है फिर खोद कर गाड़ देता है, किसी दूसरे को देता नहीं। अल्लाह अल्लाह, ये तीन ये याद रखना, भोगना भोगना गाड़ना और ऊंधा सोए रहना। अब तवज्जो रखो, तवज्जो रखो, ये सिफत वैसे हमारे में भी पाई जा रही है लेकिन मौरखी लिखते हैं माहिरीन के ये कुत्ते की सिफत, तवज्जो रखो। ये सूरह कहफ का वाकया मैं आपको समझाऊं। बड़ी इसराइल के अंदर एक दकियानूस बादशाह था जिसने खुदाई का दावा किया कि मैं खुदा हूं, मुझे पूजा जाए। उस वक्त भी अल्लाह वाले थे, उन्होंने कहा नहीं, इबादत होगी तो सिर्फ वादहू ला शरीक की। वो गार की तरफ गए, उस बादशाह से बचते बचाते गार की तरफ गए। बादशाह का नाम था क्या? दकियानूस। क्या था? दकियानूस। गए गार की तरफ, रास्ते में एक चरवाहा मिला जिसके साथ एक कुत्ता था। अब चरवाहे ने क्या किया कि अपनी सारी भेड़ों को छोड़ दिया और उन अल्लाह वालों के चेहरे देखकर पहचान लिया कि ये अल्लाह के यार हैं, उनके पीछे चल गया, उनके पीछे चल पड़ा। तब जो है जब पीछे चल पड़ा ना चरवाहा, तो उसका कुत्ता जो साथ में था ना, चरवाहे का कुत्ता था वो, जिसका जिक्र कुरान में है कितमीर, वो उस चरवाहे का कुत्ता था जो असाबे कहब को रास्ते में मिला था। वो भी चल पड़ा और उसके पीछे कुत्ता भी चल पड़ा। अब गार के अंदर वो लोग चले गए। अब कुत्ता गार के बाहर बैठा है। अब उस दकियानूस राजा के सिपाही उन अल्लाह के बंदों को, अल्लाह के वलियों को ढूंढने के लिए आए। अब अल्लाह कुरान में फरमाता है कि मैंने उनके कान थपथपाए और वो सो गए, ऐसी नींद जो 300 बरस बाद खुली। अब तवज्जो रखना, कुत्ता बाहर बैठा है, गुफा के सिपाही आए। अब कुत्ता खामोश बैठा है, उस सिपाही ने देखा कि यहां कुछ नहीं है, अगर होता तो कुत्ता भौंकता। कुत्ता क्या कर रहा है? खामोश बैठा है। वो सिपाही ये नजारा देखकर चले गए। अब तवज्जो रखना, भौंकना कुत्ते की सिफत, देखकर पीछे दौड़ना कुत्ते की सिफत, मगर जब वो कुत्ता खामोश रहा तो अल्लाह ने इनाम ऐसे दिया, तू मेरे बलियों पर न भौंका, अपनी फितरत को बदल दिया, अब तू कयामत में इंसानी शक्ल में जन्नत में जाएगा। अल्लाह तो जो जुमला सुनो, जो अपनी फितरत बदल कर दामने औलिया से लिपट जाए वो कितमीर होता है, कितमीर। और जो अपनी फितरत पर रहकर भोगे वो वक्त का यजीद होता है, यजीद। अपनी फितरत को बदल कर कुत्ता खामोश रहे तो कितनी बना दिया जाता है, और इंसान अल्लाह वालों पर भौंक कर भौंक का यजीद बना दिया। क्या बात है, माशाल्लाह। अब हमें क्या करना है? अदब के दायरे में और कुछ गुस्ताख जमात कहती है कि तुम लोग कहते हो कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का शेर है ना कि तुझसे दर दर से सख और सख है मुझको नस्बत। तो यार तुम सुन्नी अपने आप को दरे नबी का कुत्ता कहते हो, दरे गौश का कुत्ता कहते हो, दरे ख्वाजा का कुत्ता कहते हो, दरे मुर्शिद का कुत्ता कहते हो। मैंने कहा हम दुनिया के नजीस कुत्ते की तरह नहीं, बल्कि कुरान में जिसकी तबीर का जिक्र आया है उस कितमीर की तरह, और उस कितमीर की सीरत पर अमल करते हुए हम सुन्नी अपने आप को वो कुत्ता बनाते हैं जो असहाबे कहफ की कार के बाहर पहरा दे रहा था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
जिंदाबाद। अल्लाह वालों पर भोंकने वाले नहीं, हम कितमीर की तरह गार के बाहर पहरा देने वाले। अभी तो मेरे अहमद रजा ने कहा कि मेरी किस्मत की कसम खाए सगाने बगदाद, मेरी किस्मत की आला हजरत की किस्मत की कसमें खाते बगदाद के कुत्ते, बगदाद के कुत्ते कसमें खाते। क्या खाते? कि हिंद में बैठी कर देता रहूं पहरा तेरा। रहता तो अहमद रजा बरेली में है, पहरा खौस की चौखट का दे रहा। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। मतलब क्या, यहाँ से बैठकर वहाँ पहरा देना मुमकिन ही नहीं है, तो कैसा पहरा दे रहे? तालीमात गौसे आजम का पहरा, फिक्र गौसे आजम का पहरा, इश्क गौसे आजम का पहरा, तालीमात कुरान का पहरा, और वो पहरा अहमद रजा ने दिया कि आज तक वादी रजा की वो है हिमालय रजा। लोग कहते हैं कि ये आला हजरत का नाम लेना जरूरी है, मैंने कहा आला हजरत ने हर मौजू पर जब अली अली किया तो अली के बच्चे रजा रजा इसलिए करते हैं कि गुलाम ने गुलामी की, अब आका साधे गुलामी का अजर दे रहे हैं। सुभान अल्लाह, नारे कबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, मसलक आला हजरत, जिंदाबाद जिंदाबाद माशाल्लाह। फिक्र रजा का पहरा, तालीमात गौसे आजम का पहरा, बेशक बेशक, तालीमात सरकार पीराने पीर का पहरा। बाबा, और हमें एक आदत पड़ गई, हम खुश हो जाते हैं करामत सुन के। और गौसे आजम क्या फरमाते हैं? गौसे आजम फरमाते हैं कि कौन कादरी है। एक बात बता दूं, मैं इश्क की बात करूंगा, डरना मत, डरना मत, घबराना मत। क्यों? क्योंकि मेरे उस्ताद मोहतरम ने मुझे इतनी तसल्ली बख्शी है कि मानेगा उनकी बात खुदा हश्र में नसीब, मानेगा उनकी बात खुदा हश्र में नसीब, मुस्तफा खुदा को मनाया न जाएगा। बेशक। और आज सैयदा जैनब की विलादत का दिन है, और हम तो इतने वसीले वाले हैं कि मेरे उस्ताद मोहतरम ने एक ऐसा शेर कहा कि आसी पे ये इल्तिफात मुश्किल तो नहीं, इल्तिफात यानी नवाजिश, और आसी पीर साहब फरमाते मैं आसी हूं। हमारे मुर्शिद भी कहते थे आसी हूं बख्श देने का वादा किया तो है, अरे जन्नत मुझे मिले ना मिले आसरा तो है। समझ में आई? आसी पे ये इल्तिफात मुश्किल तो नहीं। सैयदा ज़ैनब की बारगाह में शेर पढ़ रहा हूँ, वो जो अली की दुख्तर, वो जो अली के लिए रहमत बन के आई, आसी पे ये इल्तिफात मुश्किल तो नहीं, लेना सनदे नजात मुश्किल तो नहीं, और नाना से कहे सिफारिश के लिए, नाना से कहे मखलत के लिए, नाना से कहे बख्शिश के लिए, अरे ज़ैनब के लिए ये बात मुश्किल तो नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शहज़ादी रसूल, जिंदाबाद जिंदाबाद माशाल्लाह। कौन ज़ैनब जिसने वक्त के यजीद को ललकारा था। और जहां जहां पर औरतों के हुकूक की बात आती, औरतों को मजबूत करने की बात आती है, वहां पर मैं सैयदा ज़ैनब की मिसाल देता हूं। दरबारी यजीद है और सैयदा ज़ैनब खुतबा दे रही है, खुतबा दे रही है, चार मर्दों के सामने अगर हक बात कहनी हो तो औरतें खामोश हो जाती हैं। हम क्या करें, हम क्या करें? आओ सैयदा ज़ैनब का जलाल देखो और सैयदा ज़ैनब से सीखो कि जहां हक कहने की बात आए तो पर्दे के अंदर भी ऐसा हक कहो कि बातिल मिट जाए, बातिल की फिक्र मिट जाए, बातिल नेस्त और नाबूद हो जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बाबा सुभान अल्लाह। आज तीन तलाक पर बात आई, औरतें बाहर निकली, मैंने कहा जुर्रत को सलाम हो तुम्हारा, तुम्हारी जुर्रत को सलाम। पीर साहब ने क्या कहा कि पीर साहब ने जब खुतबा सुना ना सैयदा ज़ैनब का दरबार यजीद में,
तो हर कान में रस घोल रही हो जैसे, हर कान में रस घोल रही हो जैसे, जिब्रील ज़बान खोल रहे हो जैसे, और दरबारे तनिष्क में ज़ैनब का वो खुतबा मिंबर पे अली बोल रहे हो जैसे। नारे तकबीर, नारे रिसाल, नारे हैदरी, नारे हैदरी, शाने ज़ैनब, शाने शहजादी रसूल। अरे हाथ उठाकर, हाथ उठाकर, इन्हीं हाथों का सदका है, इन्हीं हाथों को बुलंद करने का नतीजा है कि कयामत में दामन ज़हरा से लिपट कर कहूंगा कि आपकी बेटी की गुलामी करता था, इसी गुलामी के सदके में इस पुल सिराज को पार कराएंगे। और ये जो अली का नाम है ना, ये अली का नाम उस वक्त के मुनाफिक को भी तोड़ देता था, इस वक्त के मुनाफिक को भी तोड़ देता। एक साहब कहने लगे कि दौर बदल गया, पैमाना बदल गया, अब कुछ और पैमाना है, किसी और का जिक्र पैमाना है। मैंने कहा रहती दुनिया तक मोमिन और मुनाफिक को जांचने का पैमाना अली की मोहब्बत है, हर दौर की। और एक बात बताऊं, शॉर्ट करके बताऊं, उस दौर में अली के दुश्मन थे, इस दौर में आले अली के दुश्मन थे। नहीं नहीं, हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है, खानका से कोई इख्तलाफ नहीं है। मैंने कहा जरा मुंह खोल के बता दे तेरे पेट में दर्द क्यों है। दर्द इसलिए है कि ये बच्चे अली के हैं, दर्द इसलिए है कि जमाना इनकी इनकी दस्त बोसी करता है, हाथ चुनता है। मैंने कहा ये अल्लाह ने दिया, खाक मिचने का नाम रखा है, अरे मुस्तफा मुर्तजा ने संभाल रखा है। मुझे अल्लाह ने अली के घर पैदा किया, इसमें मेरा कोई लेना देना नहीं है, ये अल्लाह की अता है। अब तू अली के घर पैदा ना हो सका तो कम से कम हूं तो बन जा। आइए गौसे आजम की बारगाह में, बात खत्म कर रहा हूं, आओ गौसे आजम की बारगाह में। इल्म सीखना क्यों जरूरी है ये बता रहा हूं मैं, तवज्जो रखिएगा। मैं मौलाना फिरोज हाजिर हूं, मैं डंके की चोट पर कहता हूं कि इन उलमाओं को अपना उस्ताद बनाओ। ये वो उलमा है जो आपको कुरान के साथ साथ नबी की ताज़ीम भी सिखाएगा। हमने अच्छा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बच्चे को सिखा दिया, कहीं और भेज कर, अब मालूम चला नहीं नहीं फातिहा नहीं पढ़ना, हराम शिर्क। मैंने कहा यार वो कुरान पढ़ाएगा किस काम का जो अपने दादा की कब्र पर खड़ा रहकर फातिहा ना पढ़े। मैंने कहा वो कुरान की तिलावत किस काम की कि अपनी मरहूम मां की कब्र पर खड़े रहकर फातिहा ना पढ़े। तो उनके पास भेजो जो यूं सिखाते हैं कि जमीन और ज़मां तुम्हारे लिए, जमीन और ज़मां तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए, और बेटा इतना नहीं दहन में ज़मां तुम्हारे लिए, या रसूलल्लाह बदन में हिजा तुम्हारे लिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जो बच्चे को ये सिखाएगा उस उस्ताद के पास, वरना बच्चा अम्मी ये फूल की थैली बाबा साहब के यहाँ जा रही, नहीं नहीं शिर्क, नहीं अम्मा नहीं, कब्रों पर नहीं। मैंने कहा वो कब्र नहीं, वो अल्लाह वाले की आरामगाह है। दुनिया की आम कब्रों पर कुछ नहीं मिलता होगा, आ मैं तुझे बताऊं कि मेरे मुजद्दिद अल्फ सानी ने क्या फरमाया। हजरत तवज्जो रखिएगा, हजरत मुजद्दिद क्या फरमाते हैं कि जिसने मेरी कब्र की मिट्टी लेकर अपनी कब्र में डाल दी, अल्लाह उस मिट्टी के सदके में उसके गुनाहों को माफ करवा दे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने नक्शबंद, फैजाने हुजूर मुजद्दिद अल्फ सानी, जिंदाबाद जिंदाबाद। माशाल्लाह, ये हम सुन्नियों की
क्या बनवाया कि मेरी कब्र की मिट्टी है। मैंने कहा जब आपकी कब्र की मिट्टी इतनी लाजवाब है तो आपका आका गौसे आजम कितना लाजवाब हो। नहीं नहीं फातिया नहीं नहीं ये फातिया थोड़ी पहुंचती है। मैंने कहा अच्छा तेरा दादा बड़ा कमीना था हजरत गाली मत दीजिए मरहूम दादा को गाली मत दीजिए। मैंने कहा तेरे दादा को मेरी गाली पहुंच गई मेरी फातिहा गौसे आजम को नहीं पहुंच सकती। कहा नहीं नहीं दादा को गाली मत दीजिए। मैंने कहा तेरा मरा हुआ दादा गाली पहुंचा सकता है मेरा जिंदा गौस बगदाद से मेरी फातिहा नहीं हो सकता। अजीब हाल नहीं नहीं फातिहा नहीं फातिहा नहीं गरीबों को बांट दो। मैंने कहा हमसे पूछ गरीबों की खिदमत क्या होती है। बजमे असगरी बताएगी कि गरीबों की खिदमत क्या होती है। वो एक नारा चल पड़ा है सुबह शाम छाओ में खिदमत करे आओ दीन का काम करे। मैंने कहा यार तुम सिर्फ नारों में हो कम से कम कभी मैदान में आकर काम करके बताओ कि काम किसे कहते। और हजरत गरीबों में बांट दीजिए। मैंने कहा हमें सिखा रहे हो गरीबों की खिदमत क्या होती है। जिसके बाप ने हुजूर असगरुल कादिर रहमतुल्लाह अलैह की सीरत बताऊं किसी को मालूम नहीं है। पूछ सकते हो ये बड़े बुजुर्ग बैठे हैं कई ऐसी बेवा औरतें और कई बेवा माएं थी उस दौर में जिनको हजरत हर महीना हदिया भिजवाते थे। सुभान अल्लाह। और देने वाला खुद बताता है ऐसे हाथ में देते फला घर जा खामोशी से देकर आ क्या बात है। सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बज़्मे असगरी उसी फैजाने असगरी को आप कर रहे हैं। अगर आपके घरों में हमारे गोलक नहीं है तो रखो सुभान इंशाल्लाह। दुकानों में नहीं है तो रखो आपका एक एक पैसा आपकी कौम की गरीब बेवाओं के घर जाएंगे। और आपको खुद को मालूम नहीं है कि बाबा हमारे मोहल्ले में किसको देते हैं। मैं तुम्हें दिखाऊंगा मेरा रब देख रहा है मेरा हबीब देख रहा है। ये चीजें आम करो अपने उलमाओं के पास अपने बच्चों को भेजो। गौसिया भी हमारा है फिरोज भी हमारा है और फिरोजिया भी हमारा है सब हमारे हैं भाई ये सब हमारे हैं ये सब हमारे हैं। क्यों झगड़ो ये भगवत गीता पढ़ाता है क्या पढ़ाता है कुरान पढ़ाता है मौलाना तुम्हें क्या पढ़ाते हैं कुछ और पढ़ाते हैं साइंस पढ़ाते हैं। मौलाना साहब का नाम मोहम्मद शफीक साहब क्या पढ़ाते हैं अंग्रेजी पढ़ाते हैं। मौलाना जियाउर रहमान क्या पढ़ाते हैं कुछ फारसी पढ़ाते हैं कुरान ही पढ़ाते हैं। जो अच्छा कुरान इश्क रसूल में डूब कर सिखाए अपने बच्चों को भेज दे। सुभान अल्लाह। मदरसों को आबाद करो मस्जिदों को आबाद करो। नारा तुम लगाते हो ना दिल खुश होता है इसलिए कि अली का नाम जो लेता है ना उसकी दुनिया बिगड़ती है ना आखिरत बिगड़ती है। मगर अली वाला वही होता है जिसे देखकर दुनिया कहे कि ये अली का आशिक जा रहा है। गरीब मिस्कीन बेवा का ख्याल रखना। और तुमको मालूम है मेरे मुर्शिद अली ने क्या फरमाया तवज्जो है आप लोगों मजा आ रहा है ना नहीं आ रहा हो तो माइक रख दो मुझे भी इतना फालतू में मेहनत करने की जरूरत नहीं है अच्छा लग रहा है ना। मेरे मुर्शिद अली का फरमान सुनाऊं असदुल्लाह गालिब इमाम मशारिक वल मगारिब मौला मुर्तजा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम फरमाते हैं कूफे में जब आप निकले ना कूफे में तो आपने कूफे में यतीमों को जब यतीम घूमते हैं ना अली ने बुलाया तुम्हारा बाप कौन है। अल्लाह वो यतीम बच्चे कहते हैं सरकार हम यतीम हैं। मेरा मौला फरमाता है अब तुमसे कोई पूछे ना कि तुम्हारा बाप कौन है तो कहना अली हमारा बाप है। अल्लाह सुभान अल्लाह। पीछे वाले अली हमारा बाप तो दिशा में अगर कोई यतीम हो तो यतीमी का ताना मत मारना कहना अली हमारा बाप है और दिशा का असगर अली हमारा बाप है। जमाने से अली वालों की सुल्तानी नहीं जाती जमाने से अली वालों की सुल्तानी नहीं जाती मुनाफिक की किसी पास परे
परेशानी नहीं जाती। और अली के दुश्मनों की आखिरत पहचान लो लोगो, ये मरते हैं तो शक्लें पहचानी नहीं जाती। और मेरा अकीदा है कि मरने की बात छोड़ो, दुनिया में शक्लें पहचानी नहीं जाती। और अल्हम्दुलिल्लाह इतना समझ लो कि हर दौर के दज्जाल के लिए मेहंदी का गुलाम हाजिर रहता है। दौर कोई भी हो, नबी की नामूस की बात आए तो खान का हाजिर है। एक साहब कहने लगे, हजरत उस मसले पर आपने कुछ नहीं किया, उस मसले पर। मैंने कहा जब हम करते हैं तब आप कहां होते हैं, जब FIR हम पर कटी थी तो आप कहां थे। और कटवाई भी ऐसों ने कि मैं कहता हूं कि दुनिया में पता चल जाए कि अली के दुश्मनों की आखिरत पहचान लो लोगों, ये मरते हैं शक्लें पहचानी नहीं जाती। लख दी लालत हो गए तो लाख लालत चेहरे पर टपकती है। एक होता है चेहरे पर नूर का टपकना, ये उलमा का चेहरा देख लीजिए, नूर टपकता है। और एक होता है चेहरे पर लालत बरसना, देखकर कह दे आप कि ये पक्का लालत है। इसलिए अपने औलाद को, अपने बच्चों को कुरान से जोड़िए, शरीयत से जोड़िए, दीन से जोड़िए। अल्लाह तबारक व ताला का मुकद्दस कुरान जिस सीने में समा जाता है, अल्लाह का फरमान है कि जिसने कुरान याद कर लिया, अल्लाह के हबीब फरमाते हैं उसके माँ बाप को ऐसा ताज दूंगा कि कयामत में सब देखेंगे कि हाफिज कुरान का बाप जा रहा है, हाफिज कुरान की माँ जा रही है। अल्लाह हम सबको कुरान और सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह आपसी मोहब्बत, भाईचारा, इत्तेहाद पैदा फरमाए। वाफ़ुदावाना। अस्सलामु अलैकुम।